बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल जवाद का चैनल। कितनी क्यूट बिल्ली है, रंग बिरंगी कितनी खूबसूरत लग रही है। ये देखो, इसने मछली पकड़ी स्पीड से। एक पूरी मछली निकल रहा है। वो देखो, पूरी मछली निकल गया। ये इसकी चोंच कितनी लंबी है, कितनी खूबसूरत गर्दन है इसकी। इसके परों का कलर कितने खूबसूरत है। एक नदी के किनारे पे खड़ा है ये इधर पकड़ा इसने। एक ग्रीन कलर का मेंढक है। ये क्यूट से बच्चे हैं बिल्ली के, ब्लैक कलर और ये ग्रे कलर, जो खूबसूरत कलर है इसके, रेड कलर है। ये कितने खूबसूरत बच्चे हैं ये शिकारी डॉग है। इसका मालिक जब शिकार करता है, ये भागकर पकड़ कर लाता है शिकार को। ये पालतू कुत्ता है। ये दो रैट्स हैं, इसे चूहा बोलते हैं। एक ग्रे कलर का, एक वाइट कलर का। एक स्पैरो है, चिड़िया। कितने खूबसूरत कलर है इसके, अल्लाह ने बनाए हैं। खूबसूरत परिंदा है ये भी। एक नौजवान आदमी रेगिस्तान में सफर कर रहा है। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।